अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, हाउ आर यू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपके बर्ड्स भी खैरियत से होंगे। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है लव बर्ड्स जेनेटिक। इसका मतलब भाई आप कौन सी पेयरिंग करें और उसके अंदर से आपको कौन से चिक्स मिलेंगे, इसका बारे में हम आपको बताएंगे। और अक्सर जो नए फ्रेंड्स होते हैं वो पेयरिंग गलत करके अपना वक्त भी ज़ाया करते हैं और अपना पैसा भी, और उनको वो रिजल्ट नहीं मिलता जो वो चाहते होते हैं। तो इसके अंदर हम आपको बताएंगे कि कौन सी पेयरिंग करने से कौन सा रिजल्ट मिलता है। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि इनमें से कौन सा अपने अंदर जीन कैरी करते हैं। ये आप देख रहे हैं ग्रीन बर्ड, ये होता है डोमिनेंट, मतलब कि दूसरे बर्ड के ऊपर हावी आ जाने वाला। ये अपना असर पहले ही क्लच में दिखा देता है। या आप इसको अगर ये ब्लू बर्ड के साथ पेयर करेंगे तो उसमें सारे बच्चे ग्रीन आएंगे, लेकिन वो ब्लू के स्प्लिट होंगे, मतलब कि उनकी ब्लड में ना है ब्लू बर्ड का भी खून होगा। तो जब वो आगे से चेक अपनी ब्रीड करेंगे वो अपनी ब्रीड में ब्लू बर्ड भी निकालेंगे और ग्रीन भी निकालेंगे। और हाँ, एक बात और बताते चलूँ कि ग्रीन बर्ड से आपको ब्लू बर्ड मिल सकता है, लेकिन ब्लू बर्ड से आपको ग्रीन बर्ड कभी भी नहीं मिलेगा। ये एक बहुत बड़ा कानून है और लॉ है और कुदरती अमल भी है कि ग्रीन से आपको ब्लू मिल सकता है और ब्लू से आपको ग्रीन कभी भी नहीं मिल सकता। कि अक्सर तो ये कहते हैं भी हमने ब्लू का पेड़ लगाया और उसके अंदर से ग्रीन बर्ड्स ना निकलें, वो कभी भी नहीं होगा। ग्रीन का पेड़ लगाया उसके अंदर से ब्लू शायद निकले, कि उसके अगर जो है माँ बाप उनके अंदर अगर कोई ब्लू बर्ड हुआ तो उनके जीन्स के अंदर वो शामिल होगा और वो ब्लू निकाल देंगे। जैसे कि ये ग्रीन है, ये इसको कहते हैं ऑलिव, ऑलिव पर्सनाटा है, और ये भी अपना ग्रीन की फैमिली में आता है। और वो ऊपर है अल्बाइनो, अल्बाइनो रेड आइज, ये ब्लू की फैमिली में आता है। ये तब बनता है जब ब्लू बर्ड की जो होती है ना आइज, वो होती है रेड, और उसके ऊपर से सारा कलर जो है ना फेड हो जाता है। आपने अक्सर देखा होगा कि इनके ऊपर मारे लाइट तो ऐसे ब्लू ब्लू शेड मारते हैं, वायलेट शेड। तो ये इनके बारे में कुछ आपको बताना था। और ये जो होता है ये, इसको कहते हैं ओपलाइन बर्ड, ये होता है ओपलाइन। अब इसकी क्या कहानी है कि ये होता है सेस लिंक। इसका मतलब है कि अगर आपके पास मेल है ना ओपलाइन का, और अगर आप इसको किसी भी नॉन रिंग आई बर्ड के साथ लगाएंगे तो आपको फर्स्ट ही क्लास में जो मिलेंगी फीमेल्स वो सारी मिलेंगी ओपलाइन, और जो मेल्स मिलेंगे वो स्प्लिट टू ओपलाइन होंगे। ठीक हो गया। तो चलें, अब मैं आपको जेनेटिक कैलकुलेटर के ज़रिए इनके बारे में समझाता हूँ कि उसके अंदर से हम कैसे पता करा सकते हैं कि कौन सी पेयरिंग करेंगे और हमें क्या रिजल्ट मिलेगा। अक्सर पहले ये होता था कि बड़े बड़े उस्ताद बताते नहीं थे अपने शागिर्दों को ये पेयरिंग लगाएं तो ये निकलेगा, ये निकलेगा। पहले उनसे काम शाम अपने करवा के सारे, और फिर जाके कोई एक आध उनको पेयरिंग बता देते थे, तो तब तक वो सारा उनसे पैसा कमा चुके होते थे। अब ज़रा आ गया है जेनेटिक कैलकुलेटर, उससे आप फटोफट पता करवा सकते हैं कि इसमें से आपको क्या रिज़ल्ट मिलेगा। तो वो मैं आज आपको यूज़ करना सिखाता हूँ, और उसके अंदर से कैसे पता करते हैं कि हमें चेक्स कौन से मिलेंगे एक्सपेक्टेड। तो इससे आपका वक्त भी नहीं ज़ाया होता और पैसा भी नहीं ज़ाया होता, और आपका शौक़ भी बरकरार रहता है। ठीक है, अब हम शुरू करते हैं। अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स। तो मैं आपको अब दिखाता हूँ जेनेटिक कैलकुलेटर हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं और कैसे पता लगा सकते हैं कि हम कौन सा पेयर लगाएं और उसके अंदर से क्या हमें चिक्स मिलेंगे। तो सबसे पहले आपने अपने फ़ोन में जाना है और उसके अंदर से ये गूगल क्रोम का होगा आइकन, उसको क्लिक करना है। अब आपके सामने खुल गया गूगल, इधर लिखना है जेनेटिक कैलकुलेटर। ये आ गया हमारा जेनेटिक कैलकुलेटर। अब इसके आगे आपको बहुत सारे कैलकुलेटर मिल जाएंगे। आपने ये जो सबसे पहला होगा ना, इसको क्लिक कर देना, और ये अब आपके सामने खुलेगा जेनेटिक कैलकुलेटर। ये को इस तरह से देखेगा। इसको देखते सारा आपने घबरा नहीं जाना। ये अब आपको एक दफ़ा समझ आ गया तो बहुत ईजी है। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि ये वायलेट, इधर इनके लिखे होते हैं स्ट्रक्चर सिंबल, और ये ऊपर लिखा हुआ है म्यूटेशंस। ठीक है।
वायलेट होता है हमारे पास, डार्क ब्लू भी होता है, और टर्कोइस, फार ब्लू मीन, आगे ऑफलाइन, आगे डोमिनेंट पाइड, आगे रिसेसिव पाइड, आगे आ जाता है हमारा NSL इनो मीन रेड आई बर्ड, और अगर वो रेड आई का स्प्लिट है तो आएगा डेक, नीचे आ जाएगा पास्टल, नीचे आ जाएगा ब्रोजन फैलो, इसके नीचे ये कुछ और म्यूटेशन है, डाइल्यूट, मिस्टी, डोमिनेंट एज, स्लेटी, पेल फैलो, यूविंग। तो ये हमारे पास इसके अंदर दी गई है म्यूटेशन। अब मैं बताते चलूँ कि ये मेल क्या होता है। ये जो लिखा हुआ होगा 1.0, इसका मीन होता है कि ये मेल है, ये वाला सारा मेल का कॉलम है। अभी आपका मेल कौन सा है। और इसके आगे आता है ये 0.1, ये आपका होता है फीमेल का कॉलम, भी आपकी फीमेल कौन सी है। तो फिर इसके अंदर हम ये बटन दबाते हैं जनरेट का, फिर ये करता है, हमें बताता है रिज़ल्ट कि अब हमारे पास कौन आएगा। तो ये एक दफ़ा आपको समझ आ गई तो आपको इसको इस्तेमाल करने में बहुत मज़ा आएगा। मैं तो इसके साथ अक्सर खेलता हूँ कि कौन सी पेयर लगाएं। तो चलें अब शुरू करते हैं। हम सबसे पहले लेते हैं मेल 1.0 वाले कॉलम के अंदर हम लेंगे मेल टर्कोइस का। ये हमारा है टर्कोइस, इसके बिल्कुल सामने हम लगा देंगे टर्कोइस, हमारा विजुअल है। अब ये भी आपको बताते चलूँ, इसके ऊपर लिखा हुआ है विजुअल, विजुअल मीन कि वो टर्कोइस है। और अगर वो ब्लू बर्ड और अगर वो होगा ग्रीन बर्ड और स्प्लिट टू टर्कोइस होगा तो हम स्प्लिट लिखेंगे इस वाले कॉलम के अंदर, इसको क्लिक करेंगे। वो हमारा स्प्लिट नहीं है बर्ड तो हम इसको करेंगे विजुअल क्लिक। और इसके साथ है हमारी फीमेल अल्बाइनो रेड आइज की, ये NSL इनो वाले खाने के आगे हम फीमेल के कॉलम में पुट करेंगे NSL इनो को। NSL इनो का मतलब होता है रेड आई बर्ड ग्रीन, मतलब के लुटिनो रेड आइज। तो अब हमने बताना है कि हमारा अल्बाइनो रेड आइज है। इसके अंदर हम करेंगे NSL इनो वाले को, और ऊपर हम जाएंगे टर्कोइस के ऊपर जो लिखा हुआ है ब्लू, उसको फीमेल के कॉलम में उसको क्लिक कर देंगे। अभी आप देख सकते हैं कि ये हमारा होगा टर्कोइस का मेल विजुअल में, और आगे होगा ब्लू इंटू NSL इनो में। ठीक हो गया, आपको समझ आ गई। 1.0 में हम इसको ये क्लिक करेंगे और उसके बाद हम इसको करेंगे जनरेट। अभी हाँ ये हमें बताता है। तो ये देखें, ये आ गया जी 100%। या आपके पास बच्चे आएंगे मेल टर्कोइस पार ब्लू, मतलब के विजुअल पार ब्लू इनटू NSL इनो, मतलब के अल्बाइनो का स्प्लिट, टर्कोइस अल्बाइनो का स्प्लिट। और इसके साथ ही हमारे पास या फीमेल्स आएंगी 0.1 के कॉलम में टर्कोइस पार ब्लू इंटू NSL इनो। इसका मतलब ये है कि इसके अंदर से हमें जितने चिक्स आएंगे वो सारे तो होंगे टर्कोइस, लेकिन अल्बाइनो के स्प्लिट होंगे, मतलब के वो क्रिमिनो की वर्किंग के अंदर इस्तेमाल होंगे। अब हम जाते हैं बैक, और इसके अंदर मैं आपको क्रिमिनो की वर्किंग करके दिखाता हूँ। तो ये हमारा फिल हुआ है। इसके नीचे हम करेंगे रीसेट, ये रीसेट को दबाएंगे तो ये ऊपर वाला सारा मिट जाएगा। अब हम करते हैं, अब हमारे पास मेल है टर्कोइस इंटू अल्बाइनो स्प्लिट, और ये मेल वाला खाना होगा। इसके अंदर हम करेंगे टर्कोइस, और ये स्प्लिट किसका, अल्बाइनो रेड का। और अल्बाइनो रेड मैंने आपको बताया कि पहले आपने क्लिक करने NSL इनो में, स्प्लिट। ये अब हम करेंगे, इसको रीसेट करते हैं, ये होगा टर्कोइस, और ये अब ऊपर स्प्लिट वाले खाने में, वो स्प्लिट है अल्बाइनो रेड का। तो इसके अंदर हम करेंगे NSL इनो इंटू स्प्लिट टू ब्लू। अब ये होगा टर्कोइस इंटू NSL इनो, और फीमेल हमारे पास है NSL इनो की। फिर वही काम NSL इनो और विजुअल ब्लू, हमारे पास विजुअल है तो ऊपर वाले विजुअल वाले खाने के अंदर NSL इनो इंटू ब्लू करेंगे। इसको हम करेंगे जनरेट। तो ये देखिए, अब 25% का मतलब होता है 4 में से एक बच्चा। हमारे पास अगर 4 मेल आए तो उनमें से एक बच्चा होगा ब्लू इंटू NSL इनो, मतलब कि वो होगा ब्लू लेकिन अल्बाइनो का स्प्लिट होगा।
और एक बच्चा हमारे पास आ सकता है अल्बाइनो रेडिस भी आ सकता है। और इसके अंदर मेल आएगा टर्कोइस इनटू NSL इनो, मतलब कि जो हमने पहले पेयरिंग इस्तेमाल करी है। अब जो और बच्चा आया है एक आखिरी, ये वाला, ये वाला टर्कोइस पार ब्लू NSL इनो, इसका मतलब होता है क्रीमिनो। और इसी तरह की आपको सारी फीमेल मिलेंगी। मतलब कि इसके अंदर हमारे पास ब्लू बर्ड भी आ सकते हैं जो अल्बाइनो के स्प्लिट हों, हमारे पास अल्बाइनो रेड आइज भी आ सकते हैं, टर्कोइस बर्ड भी आ जाता है जो NSL इनो का स्प्लिट हो, और क्रीमिनो बर्ड भी आ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गया होगा। अब आप इसके अंदर पेयरिंग करें और इसको एंजॉय करें। और अगर आपके पास कोई बर्ड्स हैं जिसको आपको नहीं मालूम कि कैसे इसको चेक करते हैं, और फॉर एग्जांपल इसको चेक करते हैं मिस्टी। अब मिस्टी के अंदर ये 2 कॉलम आगे होते हैं, इसका मतलब होता है DF और SF, मतलब डबल फैक्टर और सिंगल फैक्टर। अब हम एक करते हैं मिस्टी का डबल फैक्टर, और फीमेल इसकी करते हैं पेल फैलो में, पेल फैलो DF। अब ऊपर देखें, ये फीमेल का कॉलम विजुअल पेल फैलो है, और ये इधर पेल फैलो के सामने हम विजुअल पे क्लिक कर देंगे। ठीक हो गया, ये हो गया पेल फैलो। अब हम इसको करेंगे जनरेट। तो ये देखें, अब हमारे पास आएंगी फीमेल भी आएंगी ग्रीन मिस्टी, SF आएंगी SF, और सबलेट टू पेल फैलो, और मेल भी ग्रीन मिस्टी इनटू पेल फैलो। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, और इसी तरह से आप हमारे चैनल को देखते रहें। ऐसी ऐसी मज़ेदार वीडियो आपके लिए लेकर आता रहूँगा। तो अब चाहता हूँ आपसे इजाज़त, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, गुड बाय।